यो गाइस सोचा वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आप मैंने कल एक वीडियो बनाया था जिससे मैंने एयरप्लेन मोड से मतलब वो ठीक किया था, हो गया था नेट। हाँ, नेट ठीक किया था। तो आज हम पढ़ने वाले कि तो मोबाइल का जो गर्म हो जाता है, आपका मोबाइल कभी गर्म हो जाता है, आप शायद वो यूज़ करते होंगे कूलर टाइप यूज़ करते होंगे। तो कूलर टाइप हमें नहीं चाहिए। आपका मोबाइल जितना भी गर्म हो, कुछ भी नहीं चाहिए, बस कुछ भी। आपको क्या करना होगा, ये एयरप्लेन मोड जो है ना, थोड़े ऑन करके रख देना पड़ेगा। आपका मोबाइल जितना गर्म है उतना ही ठीक हो जाएगा ना, बोलो ही मत। एकदम बॉडी से आपका मोबाइल ठीक हो जाता है, एकदम ठंडा हो जाता है। जब इसका मतलब जब इसका ठंडा हो जाए मोबाइल, तब आपका एयरप्लेन मोड ऑफ कर देना है। सिंपल सिंपल आप ऑफ करके रख देना है मोबाइल को, एकदम पूरा ठंडा रहेगा। मैं बोल रहा हूँ भाई, आप भी अपने मोबाइल में करके देखना। तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे। अच्छा लगा वीडियो तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। तब तक के लिए बाय बाय।